आया रे। मसूड़ों में तकलीफ, कीटाणु। क्या आपके टूथपेस्ट में नमक है? टूथपेस्ट में नमक? हाँ, कोलगेट एक्टिव सॉल्ट में। धनिया 1/4 कप जीरा, 1 टेबलस्पून सौंफ, 1 से 12 बड़ी इलायची, 10 से 12 छोटी इलायची, साथ ही लौंग लिए, जावित्री लिए हैं 2 पीसेस और साथ ही 5 से दालचीनी के, 1 जायफल, काली मिर्च ली है 1 चम्मच और साथ ही डाला है तेज पत्ता। बेसन की शक्ति ये मसूड़ों को मजबूत बनाए और पायरिया को दूर रखने में मदद करे।